Today we are going to cover the features of Indian Constitution. To understand better, please cover Indian Constitution in serial order. Features of Indian Constitution. There are 13 features. 1. The bulkiest constitution of the world. 2. Partly flexible and partly rigid. 3. Federal system with unitary bias. Parliamentary system of government. 5. Fundamental rights and duties. 6. Directive principle of state policy. 7. Secular state. 8. Independent judiciary. 9. Adult franchise. 10. Emergency powers. 11. Bicameral legislature. 12. Special provisions for ministers. 13. Panchayati Raj. Ab in points ko hum thoda bahut aur samajhte hain. First point, the bulkiest constitution of the world. Why it is called the bulkiest constitution of the world? Well, let's cover it. It has 395 articles, 12 schedules and 5 appendix. 2. Incorporation of good provisions of the constitution of other countries to avoid future loopholes. 3. There is absence of separate constitution for the states' provisions of both central and state structure in the constitution. There are provisions regarding a peculiar problem that in a society, caste system exists along with multiple language and religions. 5. Codification of details regarding central and state relationship to eliminate future conflicts. So now we know why this constitution is so bulky. Second feature of Indian constitution is partly flexible and partly rigid. The Indian constitution is a combination of rigidity and flexibility. While some provision of the constitution can be amended by the parliament by a simple majority, others require 2/3 majority of the members of the parliament as well as majority in the state legislature. The simple thing, hamara constitution jo hai, thoda sakht bhi hai, thoda naram bhi hai. कुछ प्रोविजंस कॉन्स्टिट्यूशन के ऐसे हैं जिसको अमेंड करने के लिए सिंपल मेजॉरिटी चाहिए लेकिन बाकी प्रोविजंस कुछ ऐसे हैं जिसको बदलने के लिए 2/3 मेजॉरिटी चाहिए पार्लियामेंट की और स्टेट लेजिस्लेचर्स की. सम प्रोविजन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कैन बी अमेंडेड बाय द पार्लियामेंट अलोन बाय अ 2/3 मेजॉरिटी. कुछ प्रोविजन ऐसे भी हैं जो सिर्फ पार्लियामेंट 2/3 मेजॉरिटी के साथ बदल सकता है. मतलब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में बदलाव लाने के लिए कुछ चीजें फ्लेक्सिबल हैं और कुछ चीजें सख्त हैं. Further flexibility is introduced in the constitution by the provision which permit the parliament to supplement the provision of the constitution by legislation. आगे भी हमारे constitution में ये लचीलापन है कि कुछ चीजें सिर्फ हमारे legislature मतलब जो हमारे चुने गए MP, MLAs हैं उनके द्वारा कानून बनाया जा सकता है. So now we understand why the constitution is called partly flexible and partly rigid. Third point, federal system with unitary bias. Indian constitution federal to hai, lekin uska jhukav unitary ki taraf jyada hai. Let's check how. The Indian constitution provides for a federation with a strong center. Ab federation states hain, different states hain, aur kai baar unki different government bhi hoti hain, but with strong center, matlab the supreme power center ke paas hoti hai. When there is a conflict, the central government will prevail. It is noteworthy that the constitution has not used the word federation anywhere. ये नोट करने वाली बात है कि हमारे constitution में federation word नहीं use हुआ है. And has described the Indian as union of states. और India को union of states describe किया गया है. Which implies that the Indian federation is not the result of any agreement among the units and the unit cannot succeed from it. India possesses most of the features of the federation but also several of the unitary features. अब दोनों features होने के कारण हम अपने Indian constitution को ना federal कहते हैं या unitary कहते हैं बल्कि a partly federal and partly unitary कह सकते हैं. But unitary bias मतलब unitary की तरफ ज्यादा झुकाव है. The Indian federal structure acquired a unitary character during emergency where the normal distribution of powers between the center and the states undergoes vital changes. और ये भी बताया गया है हमारे constitution में कि emergency के दौरान जो powers हैं center और state के बीच में उसको थोड़ा झटका जरूर लगता है. Basically
union government prevails over the laws made by the state government. So I hope it is clear now कि हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का एक फीचर ये भी है कि इट इज अ फेडरल सिस्टम बट विद यूनिटरी बायस. फोर्थ पॉइंट इज पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट. इन पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट द रियल एग्जीक्यूटिव पावर इज वेस्टेड इन द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स विद द प्राइम मिनिस्टर एट इट हेड. मुझे ये समझाने की जरूरत नहीं है कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का हेड हमेशा प्राइम मिनिस्टर होता है. द प्राइम मिनिस्टर एंड हिज कैबिनेट आर कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल टू द लेजिस्लेचर एंड रिमेन इन ऑफिस so long as they enjoy the confidence of the legislature. Jab tak unki majority hai, wah parliament mein rahenge. In presidential form of government, the president is real executive head. Ab jo presidential form of government hoti hai, usme president head hota hai. Kyunki he is elected directly by the people for a fixed period. The members of his cabinet are appointed by him and they are personally responsible to him and any one of them may be dismissed by the president. यहां पे थोड़ी सिचुएशन चेंज है. यहां पे प्रेसिडेंट डायरेक्ट इलेक्शन के लिए खड़ा होता है, उसको चुना जाता है और वह अपनी कैबिनेट के मेंबर्स को चुनता है, पर्सनली चुनता है और वह पर्सनली रिस्पॉन्सिबल होते हैं. लेकिन उनको वह प्रेसिडेंट पर्सनली निकाल भी सकता है. द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ यूएसए एस्टैब्लिश्ड प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट. एक बहुत बड़ा उदाहरण यूएसए है जहां पर प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है. द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया एस्टैब्लिशेज पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट एंड द प्रेसिडेंट इज ओनली अ नॉमिनल हेड. सो इंडिया इज हैविंग अ पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट. दिस इज वन ऑफ द फीचर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. इफ समवन आस्क्स व्हाट आर द मेरिट्स इन पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, वी हैव द आंसर फॉर इट. हमारे पास उसका भी जवाब है. There is no division of responsibility. Almost the whole responsibility for policy formation and its execution vests in the cabinet. It is directly responsible to the legislature and indirectly to the electorate. पूरी की पूरी responsibility, जो भी rules, regulation और law बनाते हैं, वो पूरे cabinet की होती है. और वही responsible हैं directly या indirectly लोगों को जिन्होंने उनको चुना है. It works smoothly as there is less occasions of conflict between the legislature and the executive. थोड़ा फंक्शनिंग स्मूथ हो जाती है क्योंकि जो कानून बनाते हैं और जो लागू करते हैं कानून को, उनमें तालमेल रहता है. द प्रेजेंस ऑफ ऑपोजिशन कीप्स द पार्टी इन ऑफिस ऑन द राइट पाथ. क्योंकि ऑपोजिशन पार्टी भी हमेशा एक्टिव रहती है, इसलिए उनको सही रास्ते पे रखना थोड़ा मुमकिन होता है. इफ ऑन एनी ओकेजन द मिनिस्ट्री इज डिफीटेड द लीडर ऑफ द ऑपोजिशन मे बी इन्वाइटेड टू मेक द गवर्नमेंट. कभी ऐसा नहीं होगा कि अगर किसी भी प्रकार से गवर्नमेंट गिर जाती है तो उसका जो ऑपोजिट लीडर होता है गवर्नमेंट में बैठा हुआ, उसको गवर्नमेंट फॉर्म करने का मौका दिया जा सकता. सो दीज आर द मेरिट्स ऑफ द पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट. नाउ लेट्स कवर द डीमेरिट्स ऑफ पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट. दिस सिस्टम इज मेनली बेस्ड ऑन द पार्टी सिस्टम. सो क्वाइट नेचुरल इट सफर्स फ्रॉम द कॉमन ईविल्स ऑफ पार्टी गवर्नमेंट. नॉट कंप्लीटली बट कुछ हद तक ये सच है कि हमारे इंडियन सिस्टम में ये चलता है. एक पार्टी अपने बेनिफिट्स और अपने नाम को ऊंचा करने के लिए ज्यादा पैसा खर्च कर देती है, विच हैपन्स इन इंडिया एज वेल. सो दिस इज ट्रू. मेजोरिटी गेन्ड बाय कॉम्बिनेशन ऑफ टू और मोर पार्टीज जनरेट वीक एंड अनस्टेबल गवर्नमेंट. ये आपने कई स्टेट्स में भी देखा होगा कि जहां पर मिली जुली सरकार बनती है वो थोड़ी स्टेबल नहीं होती और वो स्ट्रांग डिसीजंस नहीं ले सकती है. नंबर थ्री, द प्रिंसिपल ऑफ सेपरेशन ऑफ पावर इज इग्नोर्ड सिंस लेजिस्लेटिव लीडरशिप एंड एग्जीक्यूटिव पावर्स आर कंसेंट्रेटेड इन द सेम पर्सन. अब कानून बनाने वाले और लागू करने में जो एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव होते हैं, इनमें एक ही पर्सन होने के कारण जो प्रिंसिपल सेपरेशन ऑफ पावर होती है कि भाई दोनों की अलग अलग पावर्स हैं, इस चीज को इग्नोर कर दिया जाता है. क्योंकि लेजिस्लेचर ने कानून बनाया है, वो मोर पावरफुल है, सो दे हैव मोर से in formulation of the government rules and regulations. Fourth, it is government of immature since ministers have no administrative experience. Ab government thode immature decision leti hai, ye humne bhi experience kiya hai, kyunki un ministers ko koi administrative experience nahi hota hai. Now the question comes, what are the merits in presidential form of government? Well, wo bhi cover kar lete hain. The president is head of the state and head of the government. As such, he has much more greater authority and more respect than the chief executive under the other system. President dono hi state ka bhi head hota hai aur government ka bhi head hota hai, to uski responsibility, authority aur power jyada hoti hai.
The executive chief is independent of the legislature and great authority is vested in him. Since president सभी चीजों के लिए responsible है, तो उसके पास powers ज्यादा हैं. It is a stable government. Definitely, directly president को ही चुना गया है और एक term fix होता है 5 साल का उसी person के लिए. So government stable रहती है. Next, due to stability, long-term development programs can be implemented successfully. Definitely. अगर एक person की authority हमने दी है कि president जो है हमने उसको चुना है, तो जो programs long-term की हैं, जैसे कि flyovers या bridges बनाने हैं, जिनको time लगता है, उनके success होने के chances ज़्यादा होते हैं. There is administrative efficiency, and the legislature is less likely to be dominated by the party spirits, and individual members can vote independently on issues presented to him. अब legislature जो है, वो party politics नहीं खेलता है, क्योंकि हर एक individual जो president ने चुना होता है, काम करने के लिए, वे अपनी अलग राय और वोट कर सकते हैं. Now, what are the demerits in presidential form of government? There is lack of direct initiative in respect of legislation, in respect to legislation, and the lack of direct responsibility of the chief executive to the representatives of the electorate. A presidential form of government mein president apne decisions aur authority lene ka responsible hota hai. Uske paas jyada authority hai. To logo ne jo vote kiye hain, unki raay aur mat ko kam mahatvata milti hai. There is no unified coordinative legislative programs. Since unka legislative codified nahi hai, to problems jyada aati hai because it is not unified and coordinated. The system is also characterized by extravanza and long ruling methods. Ye ek bahut hi bada demerit hai jiske karan presidential form of government ko nahi lagu hona chahiye. Ek question jo bar bar har ek ke man mein uthta hai. Should India have presidential form of government? Presidential system kya India mein lagu hona chahiye? Kyunki India mein parliamentary system hai. Har ek ko lagta hai nahi bhai yahan par to president rule hona chahiye. Well, hum isko cover kar lete hain thoda. The presidential system establishes a strong and stable government as the president, the real executive, has a fixed term and cannot be dismissed by adverse vote in the legislature before the expiry of term. Badi achhi cheez hame lagti hai ki bhai president jo hai usko ek bar elect kar liya to jaise no confidence motion pass ho jata hai, government gir jati hai, aisi koi problem ya samasya nahi face hone wali. Ek bar chun liya 5 saal ke liye to bhaiya chun liya, baat khatam. सुनने में अच्छा लग रहा है. In presidential system, the president can appoint experts as his ministers and his choice is not limited to the elected representatives only. Presidential system में एक चीज और होती है कि वह खुद अपने ministers चुन सकता है. उसको लोगों द्वारा चुने गए नुमाइंदे को ही minister बनाने की मजबूरी नहीं होती है. अगर वह चाहे तो किसी भी expert को अपना minister बना सकता है. Again, सुनने में अच्छा लग रहा है. लेकिन presidential system have weaknesses as well. It's based on separation of power. Due to this, there are more chances of conflict between the executive and the legislature. And the worst thing, executive may become tyranny, a cruel government. This means president system may conflicts, presidential system may cruelty, agar ho, presidential system may even corruption, agar ho, तो वो हाईएस्ट लेवल की होगी. इसलिए इट इज गुड दैट इंडिया इज नॉट हैविंग प्रेसिडेंशियल सिस्टम. नेक्स्ट फीचर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इज फंडामेंटल राइट्स एंड ड्यूटीज. ये सभी को मालूम है. द कॉन्स्टिट्यूशन ऑल्सो कंटेन्स अ लिस्ट ऑफ 10 फंडामेंटल ड्यूटीज ऑफ द सिटीजन्स. दीज ड्यूटीज वर एडेड टू द कॉन्स्टिट्यूशन बाय 42nd अमेंडमेंट इन 1976. दीज ड्यूटीज सर्व एज कॉन्स्टेंट रिमाइंडर्स टू द सिटीजन दैट दे हैव टू ऑब्जर्व सर्टन बेसिक नॉर्म्स ऑफ डेमोक्रेटिक कंडक्ट. तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में एक अच्छा फीचर यह है कि हक के साथ साथ आपके कर्तव्य को भी बताया गया है कि उसको निभाने हैं. बी अ गुड सिटीजन. सिक्स्थ फीचर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन दैट इज द डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी. द कॉन्स्टिट्यूशन आउटलाइन सर्टन डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी विच द गवर्नमेंट हैज टू कीप इन माइंड वाइल फॉर्मुलेटिंग एनी पॉलिसी. दीज प्रिंसिपल सीक्स टू प्रोवाइड सोशल एंड इकोनॉमिक बेसिस फॉर डेमोक्रेसी एंड द एस्टैब्लिशमेंट ऑफ अ वेलफेयर स्टेट. हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी को मन में रख के गवर्नमेंट पॉलिसीज बनाती हैं. मतलब उनके माइंड में वेलफेयर स्टेट होता है.
वैसे भी डेमोक्रेसी का सोशल और इकोनॉमिक वेलफेयर से डायरेक्ट कनेक्शन है. अनलाइक द फंडामेंटल राइट्स, द डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी आर नॉन जस्टिफिएबल, विच इम्प्लाइज दैट नो एक्शन कैन बी ब्रॉट अगेंस्ट द स्टेट बिफोर अ कोर्ट ऑफ लॉ फॉर इट्स फेलियर टू इम्प्लीमेंट द डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स. जैसे कि फंडामेंटल राइट्स अगर आपके किसी भी प्रकार से इन्फ्रिंज्ड होते हैं तो आप फटाफट कोर्ट जा सकते हैं चैलेंज करने के लिए कि भाई मेरा हक मारा जा रहा है, किसी भी प्रकार का हो. लेकिन डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी जो है वो अभी उस चीज़ के लिए आप कोर्ट में नहीं जा सकते हैं. लेकिन हाउएवर एक्चुअली द गवर्नमेंट हैज़ अकॉर्डेड ड्यू इम्पोर्टेंस टू द डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स इन फॉर्मुलेटिंग इट्स पॉलिसीज. लेकिन गवर्नमेंट जो है अपनी पॉलिसीज जो बनाती है उसमें ध्यान रखती है कि डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स ऑफ स्टेट पॉलिसी जो दी गई हैं उनको ध्यान में रख के एक वेलफेयर स्टेट बनाया जाए. सेवेंथ फीचर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन दैट इट इज अ सेकुलर स्टेट. द कॉन्स्टिट्यूशन मेक्स इंडिया एज अ सेकुलर स्टेट. दिस मीन्स दैट देयर इज नो स्टेट रिलीजन एंड स्टेट इज कंप्लीटली डिटैच्ड फ्रॉम रिलीजियस डॉगमेस. मतलब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन किसी एक धर्म के लिए नहीं है और कोई भी स्टेट रिलीजियस बेसिस के ऊपर नहीं बना है. ये सब चीजें धार्मिक हठकर्मियों से अलग करती हैं. इट ऑल्सो इम्प्लाइज दैट द सिटीजन्स आर फ्री टू प्रोफेस प्रैक्टिस एंड प्रोपोगेट एनी रिलीजन. मतलब इंडियन सिटीजन्स कोई भी धर्म को अपना सकते हैं, प्रोपोगेट कर सकते हैं, मतलब उसका प्रचार कर सकते हैं. However, freedom of religion is not absolute and the same can be regulated in the interest of public. धार्मिक आजादी तो है लेकिन कुछ कंडीशन हैं. लोगों के हित को देखते हुए किसी भी धर्म के कार्य पर जायज बंदिशें लगाई जा सकती हैं. इंडिपेंडेंट जुडिशरी, द एट्थ एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. द कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड्स एन इंडिपेंडेंट जुडिशरी विच एंश्योर्स दैट द गवर्नमेंट इज कैरिड आउट इन अकॉर्डेंस विद द प्रोविजन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. आई नीड नॉट एक्सप्लेन कि जुडिशरी की इंडिपेंडेंस होना कितना जरूरी है. इट कैन टेक द डिसीजंस इंडिपेंडेंटली डिस्पाइट द फैक्ट विच गवर्नमेंट इज इन पावर एंड इन हूज फेवर द गवर्नमेंट इज. जुडिशरी का इंडिपेंडेंस होना इतना जरूरी है जितना कि देश के आजाद होने का. इट एक्ट्स एज ए गार्डियन ऑफ द लिबर्टीज एंड फंडामेंटल राइट्स ऑफ द सिटीजन. इट ऑल्सो डिटरमाइंस द लिमिट्स ऑफ द पावर ऑफ द सेंटर एंड द स्टेट्स. डेफिनेटली कई बार सरकार इतनी पावरफुल हो जाती है कि वो अपने ही डिसीजन इंप्लीमेंट कर सकती हैं, तो उनको लिमिट करने के लिए सिटीजन्स के हक के, जो उनके फंडामेंटल राइट्स हैं एक देशवासी होने के, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए जुडिशरी का इंडिपेंडेंस होना बहुत जरूरी है. एडल्ट फ्रेंचाइजी, सफरेज, दिस इज अनदर फीचर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. द कॉन्स्टिट्यूशन इंट्रोड्यूसेस एडल्ट फ्रेंचाइज विद एंड अकॉर्ड्स द राइट टू वोट टू ऑल सिटीजन अबव 18 ईयर्स ऑफ एज विदाउट डिस्क्रिमिनेशन. हाउएवर इट मेक्स रिजर्वेशन ऑफ सीट्स फॉर शेड्यूल कास्ट एंड शेड्यूल ट्राइब्स टू प्रोवाइड देम एडुकेट रिप्रेजेंटेशन. सबसे पहली बात, कोई भी सिटीजन ऑफ द कंट्री वोट कर सकता है और सिटीजन के वोटों द्वारा ही गवर्नमेंट को फॉर्म किया जा सकता है. कुछ सीटें शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के लिए रिजर्व की गई हैं. दिस इज अ कॉन्ट्रोवर्शियल फैक्टर, लेकिन इस कॉन्ट्रोवर्सी को खत्म करने के लिए हमें पहले कास्ट सिस्टम को खत्म करना पड़ेगा, फॉर विच आई थिंक इट्स गोना टेक टाइम. सो आई होप दिस पॉइंट इज क्लियर कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हमें ये सुविधा देता है कि हम वोट करके ही अपनी सरकार को चुने. देश में कभी कभी इमरजेंसी जैसी सिचुएशन भी आ सकती है, तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का एक और फीचर ये भी है कि इमरजेंसी पावर्स आर गिवन. द कॉन्स्टिट्यूशन वेस्ट एक्स्ट्रॉर्डिनरी पावर्स इन द प्रेसिडेंट ड्यूरिंग द इमरजेंसीज अराइजिंग आउट ऑफ आर्म रेवोल्यूशन, एक्सटर्नल एग्रेशन, इमरजेंसी ड्यू टू ब्रेक डाउन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन मशीनरी इन द स्टेट and financial emergency where the credit of the country is threatened. In fact, during emergency, the federal constitution can virtually be converted into a unitary constitution. Simple सी बात है, अगर देश में कहीं बाहर से या अंदरूनी किसी भी प्रकार का कोई विद्रोह या ऐसी गतिविधियां जिससे देश को खतरा हो सकता है, उस समय पे emergency provisions president की काम आती हैं. इसमें financial emergency भी दी गई है और इसको किसी भी state के ऊपर भी लागू किया जा सकता है, which means ऐसी स्थिति में देश एक यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बन जाता है. सो इट हैज अ फीचर ऑफ अ फेडरल एज वेल एज यूनिटरी ड्यू टू द इमरजेंसी प्रोविजंस गिवन इन आवर कॉन्स्टिट्यूशन. द नेक्स्ट फीचर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इज बायकैमरल लेजिस्लेचर. इट प्रोवाइड्स अ बायकैमरल लेजिस्लेचर एट द सेंटर कंसिस्टिंग ऑफ द लोकसभा एंड द राज्यसभा. द फॉर्मर कंटेन्स द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द पीपल वाइल द लेटर कंटेन्स द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द स्टेट्स. आई होप इसमें समझाने वाली कोई बात नहीं है. लोकसभा में सेंट्रल गवर्नमेंट के लोग बैठते हैं और राज्यसभा में
स्टेट द्वारा चुने गए लोगों को ही बिठाया जाता है. सो द लोकसभा एंड द राज्यसभा टुगेदर इज नोन एज द बायकैमरल लेजिस्लेचर ऑफ इंडिया. द फीचर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन इज स्पेशल प्रोविजन फॉर माइनॉरिटीज मिनिस्टर्स. द कॉन्स्टिट्यूशन मेक्स स्पेशल प्रोविजन फॉर माइनॉरिटीज शेड्यूल कास्ट एंड शेड्यूल ट्राइब्स एक्सेट्रा. इट नॉट ओनली रिजर्व सीट फॉर देम इन पार्लियामेंट एंड स्टेट लेजिस्लेचर्स बट ऑल्सो गारंट देम सर्टन स्पेशल राइट्स एंड प्रिविलेजेस. ये क्यों दी गई हैं? इसे समझने के लिए बहुत पीछे जाना पड़ेगा, विच आई डोंट थिंक इज द टॉपिक ऑफ दिस लेक्चर. बस इतना ही समझाना काफी है कि बिकॉज ऑफ कास्ट सिस्टम प्रिवेलिंग इन इंडिया दिस हैज टू बी डन. व्हेन द कास्ट सिस्टम इज रिमूव्ड दिस विल बी रिमूव्ड. नेक्स्ट फीचर ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन द पंचायती राज. दिस इज द लास्ट पॉइंट ऑफ द चैप्टर विच सेज द कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड्स कॉन्स्टिट्यूशन बेसिस टू द पंचायती राज इंस्टीट्यूशन एज वेल एज अर्बन लोकल बॉडीज. दिस वॉज अचीव्ड थ्रू 73rd एंड 74th अमेंडमेंट टू द कॉन्स्टिट्यूशन कैरिड आउट इन दिसंबर 1992. ये आजादी के टाइम पे पंचायती राज इंपॉर्टेंट जरूर था. काफी चेंजेस भी आए हैं, काफी डेवलपमेंट भी हुई है विलेजेस में, लेकिन अब पंचायती राज को अबॉलिश कर देना चाहिए. दिस इज माय पर्सनल व्यू एज आई थिंक देयर शुड बी ओनली वन इलेक्शन एंड वन गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिबल फ्रॉम टॉप टू बॉटम फॉर एवरी काइंड ऑफ वर्क टू बी डन फॉर द डेवलपमेंट ऑफ द कंट्री. ये मेरा पर्सनल व्यू है. इट शुड नॉट बी टेकन अदरवाइज इफ यू डिफर फ्रॉम इट. विद दिस वी कम टू द एंड ऑफ दिस लेक्चर. एक रिक्वेस्ट, बड़ों को रिस्पेक्ट, छोटों को प्यार. इट कॉस्ट नथिंग बट मैटर्स अ लॉट.